So let us now shift it to ternary system. Let us shift to the ternary system. What does that mean? Shifting to ternary system ka kya matlab hai? Means we are adding one more component. We started with a single component, then two component. Now we are going to three component. First component ko humne add kiya tha aur ek component. Second component ban gaya tha, two component. And now we'll add one more component. But if you see, there was some change when we shifted from a single component to the two component system. सिंगल कंपोनेंट सिस्टम में मैंने प्रेशर और टेम्परेचर लिया था एक्स एंड वाई एक्सिस पे, राइट right. फिर जब मैं शिफ्ट किया, मैं प्रेशर को कांस्टेंट बना दिया, कंपोजिशन को ले गया, कंपोजिशन ऑफ द टू कंपोनेंट्स. नाउ एज आई एम मूविंग टू द थर्ड कंपोनेंट, मीन्स टेम्परेचर भी नहीं रहेगा मेरी डायग्राम में. Is it? पहले मैंने प्रेशर को सप्रेस किया, अभी मुझे टेम्परेचर को सप्रेस करना पड़ेगा. सो द बेस्ट टर्नरी डायग्राम दैट वी ऑफन डिस्कस इज एक्चुअली डायऑक्साइड एनार्थाइट, जो मैंने बाइनरी यूटेक्टिक डिस्कस किया था. डायऑक्साइड एनार्थाइट सिस्टम में क्या हो रहा था, दिस इज डायऑक्साइड, दिस इज एनार्थाइट. So this was the eutectic, right? Eutectic was somewhere here. This is the eutectic, and this was X and this was T, temperature. This was binary eutectic. Now let me add one more component to this system. Let me add one more component to this system. Let me add forced right. Forced right क्या है? Olivine. So I often see olivine in the basalt rocks. Where I have diopside, I have anarthite. I see olivine also there. So let me add the third component, that is forced right, and let us see what will happen. The more the components we add, more complicated these systems become. They behave more complicatedly. Actually, funda kya hai? When I add the component, I am supposed to add the dimension also. If I am adding a component, I have to add the dimension also in order to understand it. But I can't add the dimension. I have only two dimensions here. And ज़्यादा से ज़्यादा और एक dimension तुम दिमाग में रख सकते हो, x, y, and z. So you have to portray everything because I have only two dimensions available. So when I go for diopside, anarthite, and forced right system. They form a triangle. वो एक triangle बना रहे हैं. Well, I have diopside. I have anarthite. And I have forced right. Clear? Temperature मैं दिखा सकता हूं in the third dimension. So before going to exact triangle, let me see कि मैं इसके perpendicular में तुमको temperature दिखाऊंगा. इसके perpendicular में. So temperature axis is somewhere here in the air. Temperature axis is somewhere here. मैं अगर टेम्परेचर एक्सिस को प्लॉट करना चाहूंगा, दीज आर एक्चुअली टेम्परेचर एक्सिस, दे आर परपेंडिकुलर टू द प्लेन.
इज इट डायऑक्साइड एनर्थाइट सिस्टम पे आ जाओ. डायऑक्साइड एनर्थाइट दिस वाज द कंपोजिशन लैक्सिस वेट परसेंटेज ऑफ एनर्थाइट एंड डायऑक्साइड एंड दिस वाज द टेम्परेचर एक्सिस. और हाउ माय सिस्टम वाज बिहेविंग इज समथिंग लाइक दिस. क्लियर? इट वाज समथिंग लाइक दिस. फॉरगेट दिस this part of the diagram. Let us see, we are somewhere having diopside and anarthide and this is the temperature axis. If I plot this, it will be something like this. Yeh hoga na? It will be something like this. Itna late kaun aata hai class mein? खांसी हो रही है तो पीछे बैठ जाओ. सो दिस विल बी समथिंग लाइक दिस राइट. एंड इफ आई गो फॉर डायऑक्साइड एंड फॉस्फेट सिस्टम इट विल अगेन बी समथिंग लाइक दिस. दिस इज द बाइनरी यूटेक्टिक डायऑक्साइड एंड एनर्थाइट. डायऑक्साइड फॉस्फेट इज ऑल्सो बाइनरी यूटेक्टिक. And this is also binary. Actually, what you are getting a topography like hill. Bada chota sa hill, bada sa hill, something like, and these are channels in between. River valleys in between. You are getting hills. Topography, geomorphology, and these are the channels, these are the valleys, these are the river valleys. And these river valleys will be meeting somewhere in a particular topographical area, mountainous area. You will see the rivers will be somewhere, they will be meeting somewhere. This is actually binary eutectic, right? ये बाइनरी यूटेक्टिक है, ये बाइनरी यूटेक्टिक है, ये बाइनरी यूटेक्टिक है. एंड दीज आर दिस वाज द सॉलिडस ऑन द टाई लाइन हियर. सिमिलरली आई कैन हैव अ टाई लाइन हियर, आई कैन हैव अ टाई लाइन हियर. क्लियर? दीज चैनल्स जिसको मैं अभी रिवर चैनल्स कह रहा हूं, दे विल बी मीटिंग समवेयर. इफ यू एक्सटेंड देम, द पॉइंट इज दैट इफ यू एक्सटेंड these channels, if you extend these eutectics, they will meet at some point, say point M. Point M is nothing, it is the extension of these eutectics, extension of binary eutectics. I have three binary eutectics and point M is the extension of these binary eutectics. इसको हम कहते हैं ternary eutectic. ये क्या था? बाइनरी यूटेक्टिक. एंड दिस वेल डिफरेंट डिफरेंट बाइनरी यूटेक्टिक. दिस इज अगेन द बाइनरी यूटेक्टिक. दिस वाज अगेन द बाइनरी यूटेक्टिक. एंड वेन डिफरेंट बाइनरी यूटेक्टिक्स मेट, दैट पॉइंट इज कॉल्ड टर्नरी यूटेक्टिक. यहां पर मुझे दो कंपोनेंट होते थे एंड एफ वॉज जीरो. आई हैड टू कंपोनेंट्स एंड एफ वॉज जीरो. यहां पर मुझे तीन कंपोनेंट होंगे, डायऑक्साइड एनर्थाइट एंड फॉस्फेट, एंड अगेन एफ विल बी जीरो. ऑल्दो आई हैव कंपोनेंट्स थ्री, although I have components 3, F is equal to C minus P plus 1. So now I have 3 components. Phases will be 4. At this point, at ternary eutectic, I will have 4 phases. And finally, I will get F equal to 0. So this is actually the 3-dimensional view. थोड़ा सा 3-dimensional दिखाने की कोशिश की मैंने.
and this entire system we have to you know suppress it to a two dimensional plane. इसको हमको दबा के टू डायमेंशनल प्लेन पे दिखाना है. इसको टू डायमेंशनल प्लेन पे हमको दिखाना है. नाउ लेट अस गो टू दैट. This is anarthite, this is diapside, and this is for stride. So, तुम पास कर सकते हो जब तक हम डायग्राम बना लेंगे. So these are actually the projections of इधर देखो सबने. These are projections of temperature axis. जो मुझे temperature axis थी, these are the projections. These are different temperatures. These are actually projections, not the part of this you know two dimensional plane. They are the projections somewhere in this dimension, and I am projecting them onto the two dimensional plane. Then the dashed line which is here actually the extension of the binary eutectics. The extension of that binary eutectic is here called cotactic line. So this line is actually the cotactic line. This line and this line. These are cotactic lines. Cotactic line ka function kya hai? What is cotactic line? Actually binary system mein यूटेक्टिक पॉइंट का क्या फंक्शन था? दैट इज एग्जैक्टली व्हाट कोटेक्टिक लाइन इज डूइंग हियर. दैट इज व्हाट कोटेक्टिक लाइन इज डूइंग देयर. डिफरेंट फेजेस आर मीटिंग देयर. व्हाट यूटेक्टिक पॉइंट इज डूइंग इन द बाइनरी सिस्टम, कोटेक्टिक लाइन्स आर डूइंग द सेम थिंग हियर. एंड दिस कोटेक्टिक लाइन्स आर मीटिंग एट द पॉइंट एम, व्हाट इज कॉल्ड टर्नरी यूटेक्टिक. So, let us take some bulk composition. ये pure first right कहां पर crystallize हो रहा है, diopside कहां हो रहा है, anarthite कहां हो रहा है, that we know. But when we mix them, it will depend upon the mixture, it will depend upon the composition. They will crystallize at different temperature. That we already saw, we are now familiar to these things. Right, otherwise the temperature should be this crystallizing temperature. Why we get different temperature? Because we are familiar with the fact that when we add another component, entire thing changes. Let us take some bulk composition A that we are taking from so many days. And once we decrease the temperature, let that A intersect. Start crystallization at some point. Let us take this point as A. मैं कोई भी bulk composition ले रहा हूं, temperature decrease कर रहा हूं. At this temperature, say 1700 degree पे मुझे crystallization start हो रहा है. So it will depend upon the crystallization किस field में हो रहा है. For example, this is actually the field of first right plus liquid. This is the field of anarthite plus liquid, and this field is actually the field of diapside plus liquid. You see what was happening in the binary system. So yahan pe aage these fields are actually separated by the cotactic lines. Binary point bhi yahi kar raha tha na, matlab eutectic point. Ek side mein mujhe diapside plus लिक्विड मिल रहा है, दूसरे साइड में anarthite प्लस लिक्विड मिल रहा है. सेम इज द केस हियर. दिस कोटेक्टिक लाइन सेपरेट द डिफरेंट प्लेन्स. दिस इज द फर्स्ट राइट लिक्विड प्लेन, दिस इज द anarthite लिक्विड प्लेन, दिस इज द डायऑक्साइड लिक्विड प्लेन. एज आई एम डिक्रीजिंग टेम्परेचर टू 1700 degree, आई स्टार्ट गेटिंग क्रिस्टलाइजेशन समवेयर हियर. तो यहां पर मुझे क्या मिलेगा? फर्स्ट राइट बन रहा है,
जो मेल्ट था, जिस मेल्ट में मुझे एनर्थाइट डाइऑक्साइड और फॉस्फोराइट है, उस मेल्ट में अब क्रिस्टलाइजेशन फॉस्फोराइट की हो रही है, फॉस्फोराइट क्रिस्टलाइज हो रहा है, फॉस्फोराइट इज गेटिंग क्रिस्टलाइज. एंड इफ यू सी द कंपोजिशन, मतलब रफली आई एम सेइंग इट विल बी फॉस्फोराइट 54, डाइऑक्साइड will be maybe 36 and anorthite से बहुत दूर है, anorthite 10 कैसे वहां देख रहे थे इतना परसेंट उसका इतना, that is the contribution here. So now phosphorite is getting crystallized here, phosphorite is getting crystallized here means कि melt में diapsid और anorthite बढ़ रहा है. Now phosphorite is getting crystallized, means we are moving, will move, the liquid composition will move away from the phosphorite. Liquid will become rich in diapside and anorthite. Right. So वो liquid कैसे move होगा, liquid का composition कैसे move होगा, that will be something like this. This is how liquid will move. Right. So at some temperature, this liquid is going to intersect the cotactic here, the cotactic of the diapside field, diapside liquid field. यहां से क्या होगा, diapside बनना शुरू करेगा. Clear? अगर तुम पहले degree of freedom यहां पर निकालना चाहते हो तो निकाल लो F is liquid का, जहां से मैंने start किया है, F is equal to 3 components. -1 + 1 -1 मीन्स फेज एक ही है. सो आई एम गेटिंग डिग्री ऑफ फ्रीडम 3. डिग्री ऑफ फ्रीडम 3 होने का क्या मतलब है, वेरिएबल चेंजेस राइट. एक टेम्परेचर है, एक कंपोज, एक तो ये है लिक्विड डाइऑक्साइड वाला, एक एक्स लिक्विड और क्या है एनर्थाइट, और x लिक्विड फॉस्फोराइट. ये तो चार हो गए, बट वी आर डिग्री ऑफ फ्रीडम 3. फील्ड एम्स ऑफ फील्ड कौन सा फील्ड, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, लिक्विड की बात कर रहा हूँ, जो वहां पर फील्ड है ही नहीं. सो थिंग इज दैट, एक तो मैं ये लूंगा, ये तीन में से मैं कोई भी दो लूंगा, तीसरा तो ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगा. आर द सम ऑफ ऑल द 3 शुड बी 100 राइट, सम ऑफ ऑल द 3 शुड बी 100. अगर मैं ये 50-30 ले रहा हूं तो ऑटोमेटिकली ये फिक्स हो गया. तो एक तो फिक्स हो रहा है, व्हाट आई एम गोइंग टू चूज एज द डिग्री ऑफ फ्रीडम इज 1 इज टेम्परेचर एंड इधर आर द 2 फ्रॉम दिस 3. यहां से मैं कोई भी दो ले लूंगा, दिस इज द डिग्री ऑफ फ्रीडम. तीसरा, क्योंकि सम ऑफ दिस 3 शुड बी 100, सो थर्ड वन ऑटोमेटिकली फिक्स हो रहा है. सो दिस इज डिग्री ऑफ फ्रीडम. और यहां पर आके मुझे फेज बढ़ रहा है, यहां दो फेज है, फॉस्फोराइट भी है लिक्विड भी है. सो ये दो बन जाएगा, सो डिग्री ऑफ फ्रीडम ये कुछ डिग्री ऑफ फ्रीडम 2 हो जाएगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम कम हो जाएगा. सो जब मैं यहां पहुंचूंगा, यहां पर और एक फेज ज्वाइन कर रहा है, एफ इज इक्वल 3 - 3 + 1. यहां पहुंचकर एट सम पॉइंट बी डिग्री ऑफ फ्रीडम विल बी 1. सो 3 माइनस 3 यस, ऐसे चलाते हो जैसे बोर्ड में निकलती थी. सो डिग्री ऑफ फ्रीडम विल बी 1 हियर एट द पॉइंट बी. सी ट्राई टू नो दिस, डिग्री ऑफ फ्रीडम कहां निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, यही एग्जाम में पूछा जाता है. लिक्विड का डिग्री ऑफ फ्रीडम 3, यहां ए का डिग्री ऑफ फ्रीडम 2. सी यू नीड नॉट टू मेमोराइज इट, जस्ट अंडरस्टैंड. And now I am reaching to the cotactic degree of freedom is 1 there. और यहां पर at point B diapside बनना शुरू हो गया. ये line तो अब यहां जाएगी नहीं, ना इधर जाएगी ना उधर जाएगी. Now it will move away from diapside, phosphoride already बन रहा है, it is moving away from phosphoride. ये यहां से इधर जाएगी. And finally it will reach to a point
जिसका टेम्परेचर होगा 1270 डिग्री दिस पॉइंट एम, जहां पर एनर्थाइड बनना शुरू होगा, डाइऑक्साइड बन रहा है, एनर्थाइड बन रहा है, फॉस्टराइड बन रहा है और लिक्विड भी है, सो डिग्री ऑफ फ्रीडम विल कम डाउन टू जीरो, 3 - 4 + 1, 3 तो कंपोनेंट हो गया एनर्थाइड डाइऑक्साइड फॉस्टराइड, 4 हो गया फेजेस, डाइऑक्साइड फेज फॉस्टराइड एनर्थाइड और लिक्विड, सो डिग्री ऑफ फ्रीडम इज जीरो एट एम। समझ आ गया, दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन द टर्नरी सिस्टम। सो लेट अस सी कि यहां पर ये रिएक्शन जो हो रहा था वो कौन सा रिएक्शन था, कंटिन्यूअस था कि डिसकंटिन्यूअस था। इफ वी सी आई एम हैविंग अ लिक्विड, इट इज गिविंग मी लिक्विड 1, आई एम हैविंग बल्क कंपोनेंट, इट इज गिविंग मी लिक्विड 2 + 4 - 1, कंटिन्यूअस रिएक्शन। यहां पर मैं जाऊं लिक्विड 1 इज गिविंग मी लिक्विड 2 + डाइऑक्साइड + फॉस्टराइड, अगेन ए कंटिन्यूअस रिएक्शन। जब मैं यहां पर पहुंच रहा हूं एंड एज्यूम कि पूरा लिक्विड कंज्यूम हो गया, लिक्विड क्योंकि यहां पर पहुंचने के बाद तो क्रिस्टलाइजेशन तीनों का हो रहा है, सो देयर विल बी अ टाइम जब लिक्विड पूरा कंज्यूम हो जाएगा। सो लिक्विड इज एक्चुअली नाउ लिक्विड 1 और 2 में नहीं लिख रहा हूं, लिक्विड इज गिविंग मी डाइऑक्साइड एनर्थाइड और फॉस्टराइड, दिस इज द डिसकंटिन्यूअस रिएक्शन। और तुम अगर मेल्टिंग का देखना चाहते हो, इफ यू मेल्ट एनी सॉलिड जिसका कंपोजिशन एनर्थाइड भी होगा, डिग्री डाइऑक्साइड भी होगा, फॉस्टराइड भी होगा, इट विल स्टार्ट एट 1270। जब रिवर्स में जाओगे मेल्टिंग विल स्टार्ट एट 1270, जैसे बाइनरी यूटेक्टिक में मेल्टिंग हो गया था 1274 पे, यूटेक्टिक पे, यहां 1270 के पास मेल्टिंग स्टार्ट हो जाएगा, है ना। ओके, दिस इज एनफ फॉर द टर्नरी सिस्टम, होप यू अंडरस्टैंड इट, कर दो इसको सेम।